सावन महीने के चौथे सोमवार को बरेली पुलिस का सेवा संकल्प तेज बारिश में पैदल मार्च कर कराया गया कांवड़ियों को सुरक्षित मार्ग। खबर जनपद बरेली से है। गर्मी हो या बरसात, हर मौसम में बरेली पुलिस आपके साथ। इस संकल्प को सार्थक करते हुए बरेली पुलिस ने सावन माह के चतुर्थ सोमवार को अपने दायित्वों का निर्वहन अद्वितीय सेवा भाव के साथ किया। तेज बारिश के बीच उत्तराधिकारी आंवला के नेतृत्व में पुलिस टीम ने बरेली बदायूं मार्ग पर 16 किलोमीटर लंबा पैदल मार्च करते हुए कांवड़ यात्रियों को सुरक्षित मार्ग प्रदान किया। यात्रियों के जत्थे को उनके गंतव्य तक सुरक्षित पहुंचाने के साथ साथ पुलिस द्वारा यातायात व्यवस्था को भी सुचारू रूप से संचालित किया गया। श्रद्धालुओं की आस्था और सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए पुलिस द्वारा विभिन्न स्थानों पर मार्गदर्शन, निगरानी एवं सहयोग की व्यवस्था की गई। बारिश के कारण उत्पन्न कठिन परिस्थितियों के बावजूद पुलिसकर्मियों ने पूरी तत्परता के साथ सेवा देते हुए आमजन के बीच सुरक्षा का भरोसा कायम रखा। यचन मीडिया के लिए अनूप तिवारी की रिपोर्ट।